ये है दोस्तों मेरी पुरानी टॉर्च लाइट जो अब बिल्कुल भी वर्क नहीं करती क्योंकि इसका जो एलईडी लाइट है वो अंदर तरीके से खिसक गया है। चलो दोस्तों करते हैं इसको रिपेयर। सबसे पहले ऊपर वाला कैप को ओपन कर लेंगे और इसका एलईडी लाइट जो था उसको इसके कटोरी में अच्छी तरीके से फिक्स कर देंगे। आप दोबारा इसके कैप को वापस अच्छी तरीके से इस टॉर्च लाइट में लगा लेंगे और एक बार चेक करके देखते हैं ये टॉर्च लाइट हमारी चल भी रही है या नहीं। देखो दोस्तों टॉर्च लाइट बढ़िया तरीके से रिपेयर हो चुकी है। देखो मेरा तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया।